सतनाम सिंह साधु जी थैंक यू सर चेयरमैन साहब मैं पंजाब के किसानों और खेती से जुड़ा हुआ एक अत्यंत महत्वपूर्ण विषय सदन में रखना चाहता हूँ सबसे पहले मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ जिन्होंने पंजाब में हॉर्टिकल्चर को बढ़ावा देने के लिए दो हजार पंद्रह सोलह के बजट में पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट ऑफ हॉर्टिकल्चर रिसर्च एंड एजुकेशन पंजाब को देने का फैसला किया था उनकी स्पष्ट सोच थी की पंजाब के किसान को ट्रेडिशनल वीट पैडी साइकिल से बाहर निकाल कर हाई वैल्यू हॉर्टिकल्चर की ओर ले जाया जाए चेयरमैन साहब यह दुर्भाग्यपूर्ण है के हमारा पंजाब प्रधानमंत्री जी के इस तोहफे को जमीन पर नहीं उतार पाया पिछले दस वर्षो से ये प्रोजेक्ट अटका हुआ है। एक दश का कीमती समय बर्बाद हो चुका है। आज दो आज 2026 में जब हम विकसित भारत की ओर बढ़ रहे हैं तो स्वीकार करना होगा की दस साल पुरानी योजना आज की नई संभावनाओं और चुनौतियों के लिए पर्याप्त नहीं है चेयरमैन साहब पंजाब में सेवन परसेंट से कम जमीन पर हॉर्टिकल्चर होने के बावजूद हॉर्टिकल्चर पैदावार जो 2011 में छह करोड़ थी वो अब छब्बीस हजार पांच सौ अस्सी करोड़ पार कर चुकी है और इसमें अभी भी अपार संभावनाएं बाकी हैं। पंजाब का किसान आज हॉर्टिकल्चर को पॉजिटिवली अडॉप्ट करने लगा है यदि पंजाब में इस संस्थान को पुश किया जाए तो किसान क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की तरफ तेजी से आगे बढ़ सकता है चेयरमैन साहब मैं दावे से कहता हूँ कि प्रधानमंत्री मोदी जी के आत्मनिर्भर भारत मिशन के तहत पंजाब का किसान हॉर्टिकल्चर के क्षेत्र में देश को आत्मनिर्भर बनाने में बड़ी भूमिका निभा सकता है चेयरमैन सर मैं यह प्रस्ताव करता हूँ कि अब इस प्रोजेक्ट को पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट से अपग्रेड करके सेंट्रल हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी बनाया जाए और इसकी जल्दी स्टेब्लिशमेंट इंश्योर की जाए चेयरमैन साहब पंजाब में हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करने के पीछे कई ठोस तर्क है हमारे लिए ये गर्व की बात है की प्रधानमंत्री मोदी जी ने यूरोपियन यूनियन के साथ इसी हफ्ते साइन किया है जिससे लोग मदर ऑफ ऑल डील्स भी कहते हैं इससे एग्री एक्सपोर्ट के लिए नई संभावनाएं पैदा हो गई हैं। इस स्थिति में यह विश्वविद्यालय यूरोपियन स्टैंडर्ड के मुताबिक हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट्स की गुणवत्ता सुनिश्चित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा चेयरमैन साहब यूनिवर्सिटी बनने से यहाँ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की ट्रेनिंग टेस्ट टेस्टिंग लैब्स होंगी और एक्सपोर्ट सर्टिफिकेशन सेंटर स्थापित होंगे जिससे पंजाब का फल सब्जी सीधे ग्लोबल मार्केट में जा सकेगा यह यूनिवर्सिटी एग्रीकल्चर में वैल्यू एडिशन और फूड प्रोसेसिंग को बढ़ावा देगी और पंजाब के युवाओं के लिए एग्री एंटरप्रेन्योरशिप के द्वार भी खोलेगी चेयरमैन साहब प्रधानमंत्री जी के पंजाब के प्रति अटूट प्रेम को देखते हुए मैं आग्रह करता हूँ की इसे प्राइम मिनिस्टर सेंट्रल हॉर्टिकल्चर